आप क्या खाओगी बताओ? ताहिरी, चलो तो बनाते हैं बढ़िया से ताहिरी। डाल दिया है हमने अपना तेल, डाल दिया है हमने जीरा। अब इसको थोड़ा सा चलाएंगे, फिर हम डाल देंगे लहसुन प्याज का पेस्ट, बारीक हमने पीस लिया था। अब थोड़ा सा भून के इसमें डाल देंगे सूखे मसाले, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। चलिए कट गई है हमारी सब्जी। अब हम डाल देते हैं इसमें टमाटर। टमाटर को थोड़ा सा चलाएंगे और चलाने के बाद साथ में डाल देंगे हम अपनी इसमें मटर। ये गई हमारी मटर। मटर गलने में थोड़ा सा टाइम लेती है, हम ढक के इसे थोड़ी देर के लिए बनाएंगे। अब डाल देंगे अपने आलू। हमारी मटर गल चुकी है, डाल दिए हमने अपने आलू। आधा घंटा भिगोए हुए हमने डाल दिए अपने चावल और डाल दिए काट के 2 हरी मिर्चें। ये माशाल्लाह बिल्कुल तैयार है बनके हमारी ताहिरी खाने के लिए।